वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आई होप ऑल आर डूइंग वेल। जिन दोस्तों ने खैबर पख्तूनख्वा पुलिस में ईटा जूनियर क्लर्क का टेस्ट दिया था, तो ईटा ने टेस्ट के रिजल्ट का ऐलान कर दिया है। ये रिजल्ट आपने कैसे चेक करना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले मैं एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ जिसमें मैंने ये बताया था कि कितने नंबर लेने वाले कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, टाइपिंग टेस्ट कौन से सॉफ्टवेयर पर लिया जाता है। इसके अलावा और बहुत से दीगर सवालात के जवाब भी मैंने उस वीडियो में दिए थे। जिन दोस्तों ने वो वीडियो वॉच नहीं की, काइंडली उस वीडियो को लाजमी वॉच करें ताकि आपको आपके सवालात के जवाब मिल सके। वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो गाइस देखते हैं कि रिजल्ट कैसे चेक करना है। इसके लिए आपने अपने मोबाइल में सिंपली क्रोम ओपन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपने इस तरह करना है कि आपने ईटा की वेबसाइट ओपन करनी है, ठीक है। आपने यहाँ पर आके लिखना है ईटा। ईटा आप लिखेंगे, उसके बाद जो ही आप ईटा लिखेंगे तो आपके सामने ये वेबसाइट जो है वो ओपन हो जाएगी, ठीक है। वेबसाइट ओपन होने के बाद आपने इस तरह करना है कि ये जो 3 डॉट्स हैं इनके ऊपर आपने क्लिक करना है। आपने यहाँ रिजल्ट पर टच करना है, ठीक है। इसके बाद आपने यह सबसे ऊपर जो है खैबर पख्तूनख्वा पुलिस डिपार्टमेंट का रिजल्ट शो हो रहा है, यहाँ पर आपने अपना रोल नंबर लिखना है। इसके बाद आपने सर्च पर क्लिक करना है। जो ही आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका रिजल्ट शो हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने का शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच।